आज हम बनाएंगे एक यूनिक सी स्वीट जिसको खाकर आप लोग अपने आप को सर्दी, खांसी, जुखाम, गले की खराश आदि चीज़ों से बचा सकते हैं। सर्दियों में इसको खाना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है, तो आप लोग इस डिश को एक बार ट्राई ज़रूर करें। हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपके अपने यूट्यूब चैनल खाना खजाना विद सास बहू में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे अदरक की बर्फी। इसके लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम अदरक लिया है। यहाँ छीलकर धुलकर साफ करके अच्छी तरह से रखा हुआ है और अब हम इसको छोटे छोटे पीस में काट के मिक्सी के जार में इसका एक फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। चलिए हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पेस्ट बन करके अच्छी तरह से तैयार हो गया है। कढ़ाई हमने रख ली है गैस पर और अब हम इसमें डालेंगे देसी घी। घी गरम हो जाए हल्का सा, फिर हम अब इसमें अदरक का पेस्ट डालकर अच्छी तरह से भूनेंगे। और अब हम इसको कंटिन्यू चलाते हुए इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। इस तरह से फ्रेंड्स, अदरक हमारा भून करके तैयार है। 6 से 7 मिनट में हमारा अदरक भूनकर अच्छी तरह से तैयार हो गया है और अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे इसी तरह से। यहाँ पर हमने 1 कप शुगर ऐड किया है। अगर आप ज्यादा मीठा रखना चाहते हैं तो अपने अकॉर्डिंग आप चीनी घटा या बढ़ा सकते हैं। चीनी हमारी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है और ये लगने लग गया है नीचे। और हम इसमें मावा ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने मावा भी 1 कप लिया है। अब इसको अच्छी तरह से चलाकर मिक्स कर लेंगे मावे को। यहाँ पर मावा हमें ठंडा नहीं लेना है, मावा नॉर्मल होना चाहिए। मावे को जब हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, गैस की फ्लेम हम यहाँ पर बिल्कुल लो कर लेंगे। बिल्कुल सिम रखना है हमें और इसको अच्छी तरह से चलाएंगे इस तरह से। फ्रेंड्स, अब हम इसमें 2 चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको नारियल नहीं पसंद है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स ऐड करना चाहें, आप उनको भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम हमने ऑफ कर दी है। अब हम इसको 3-4 मिनट के लिए अच्छी तरह से चला लेंगे। ये देखिए, इसको चलाते हुए कंटिन्यू इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से हो गई है, जैसे एक डो की तरह। और अब हम इसको मोल्ड में जमा लेंगे। मोल्ड में स्वीट हमारी सेट हो गई है और अब हम इसको गार्निश करेंगे बादाम से। और अब हम इसको जमने के लिए आधा घंटे के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम आपको पीस कट करके दिखाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बर्फी हमारी बनकर के तैयार हो गई है। पीस देखिए कितने अच्छे से कट कर निकले हैं। आप लोग इस सर्दियों में इसको बनाएं और एंजॉय करें। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर करें। कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल के नए व्यूवर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, बाय बाय, टेक केयर।